तो हेलो सर, सबको मेरा नमस्कार। आज हम अपने यूट्यूब चैनल में लाए हैं एक ऐसा सिरप जो कि आपकी खांसी के साथ साथ बलगम वगैरह की दिक्कत भी हो उसमें भी बिल्कुल आराम करेगा। और इसकी खास बात यह है कि इसे शुगर फ्री, बिल्कुल शुगर जिसका शुगर है वो भी व्यक्ति से ले सकता है। मैंगो फ्लेवर में है, पीने में आसानी। और आपकी खांसी किसी भी प्रकार की हो, बलगमी खांसी हो, गले में खराश हो या गले में बलगम हो, बिल्कुल बेहतरीन कर देगा। एस्थाकाइंड प्रो सिरप, एस्थाकाइंड प्रो सस्पेंशन बेहतरीन सिरप है। मैनकाइंड फार्मा का रिजल्ट बेहतरीन है। मात्र 156 रुपये का आएगा, पर रिजल्ट इतना अच्छा है कि आपकी किसी भी प्रकार की खांसी हो, बलगमी खांसी हो, गले में एलर्जी हो या ब्रोंकोटाइटिस की दिक्कत हो, आपको बिल्कुल सही कर देगा। ड्राई कफ सिरप बेहतरीन मैनकाइंड फार्मा का है, शुगर फ्री है, मैंगो फ्लेवर में है। आप एक बार इस्तेमाल करके देखिए। 18 साल से ऊपर कोई भी व्यक्ति स्त्री ले सकता है और डॉक्टर की सलाह से ले। धन्यवाद।